कांगो वन के 3 सबसे खतरनाक जानवर जो आपको पल भर में मौत के घाट उतार सकते हैं। नंबर 1, दरियाई घोड़ा दिखने में भले ही यह मोटा और सुस्त लग रहा है, लेकिन यह 3 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है और अगर भड़क गया तो मगरमच्छ तक को बीच से फाड़ सकता है। इसके दांत इतने खतरनाक होते हैं कि एक ही बार में इंसान का सिर चकनाचूर कर सकते हैं। नंबर 2, नील मगरमच्छ जो पानी के नीचे रहकर चुपचाप अपने शिकार का इंतजार करता है और जैसे ही कोई बेखबर जानवर पास आता है उसे अपने लोहे जितने मजबूत जबड़े में जकड़ लेता है। नंबर 3 और सबसे खतरनाक है गेबुन वाइपर सांपों का साइलेंट किलर। ये बिना आवाज किए एक वॉर करता है और शिकार के जिस्म को अंदर से गलाना शुरू कर देता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि अगली वीडियो और भी खतरनाक है।